बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वली ऑटोमोटिव सर्विस में खुशामदीद। आज है जी हमारे पास सुजुकी की आल्टो ऑटो गियर शिफ्ट AGS बोलते हैं इसे, टेक्ट्रॉनिक गियर भी बोलते हैं। वैसे इसका नाम तो कंपनी ने ओरिजिनल AGS ही रखा है। VXL है जी ये। अच्छा जी, कस्टमर की कंप्लेन है जी, गाड़ी चलते हुए बंद हो गई है और इसकी जो मीटर के अंदर जो आती है ना, इसकी गियर शिफ्टर की जो लाइटें आती हैं रिवर्स और न्यूट्रल की और ड्राइव की, वो नहीं आ रही। ठीक है जी, चलते गाड़ी सेल्फ भी नहीं ले रही। तो हम सबसे पहले इसको स्कैन करके चेक करेंगे इसमें कोई फॉल्ट कोड क्या आ रहा है। ठीक है, और जी लॉन्च की मदद से हम चेक करते हैं जी। एशिया में गए, सुजुकी में गए, ओके किया। ऑटोमेटिक सर्च पे क्लिक किया, ओके किया, ओके किया जी। हेल्थ रिपोर्ट आपने ले लेनी है। हेल्थ रिपोर्ट में ये होता है कि जितने भी गाड़ी के अंदर मॉड्यूल्स लगे हुए हैं ना, वो सबको स्कैन कर लेता है। ठीक है, अच्छा ये स्कैन करने के बाद जो है ना हमारे पास आया जी ऑक्सीजन सेंसर। ये इसका ऑक्सीजन सेंसर टूटा हुआ है, ग्रिप भी उतरा हुआ है, छोड़ दें। उसके बाद आ गया जी लॉस कम्युनिकेशन विद TCM। BCM के अंदर लॉस कम्युनिकेशन विद TCM U0101, ये तीनों में यही कोड आ रहे हैं। ठीक है, लॉस कम्युनिकेशन के ये देखें लॉस कम्युनिकेशन के आ रहे हैं। जब स्कैन करने के बाद आपने ना एक दफ़ा आपने इसके स्विच ऑन करके इसके बाद सारे इसके फ्यूज़ चेक कर लेने हैं। ठीक है, इलेक्ट्रिकल टेस्ट लैम्प के साथ आपने फ्यूज़ इसके चेक करने हैं। ठीक है, फ्यूज़ इसके तकरीबन सारे ठीक हैं। हम कपलर की तरफ आ जाएंगे। जो इसके जो AGS के ऊपर लगा हुआ कपलर मेन, इसको उतारेंगे। इसमें दो करंट, डायरेक्ट करंट और एक स्विच करंट आना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे स्विच करंट नहीं आ रहा है इसका। ठीक है, ये टेस्ट लैम्प पे स्विच करंट इसका स्विच ऑन है और नहीं इग्निशन नहीं आ रहा है इसका। ठीक है, हम दोबारा इसके फ्यूज़ बॉक्स की डायग्राम पे जाएंगे, इग्निशन सिग्नल 2 पे जाएंगे, 5 एम्पेयर का फ्यूज़ दोबारा चेक करेंगे इसको। ये देखें फ्यूज़ बिल्कुल ठीक बोल रहा है। हमने इसको फ्यूज़ को बाहर निकालेंगे। वायरिंग हमने चेक की है, वायरिंग ओके है इसकी। वायरिंग 2020 मॉडल है, कोई मसला नहीं है। हम इसको या तो फ्यूज़ नया लगाएंगे एक दफ़ा, या इसको ही ना, इसको जो कार्बन आया हुआ है ना, इसको साफ़ करेंगे। देखें काला सा इसको कार्बन आया हुआ है, ये कार्बन हम साफ़ करेंगे। ये साफ़ कर लें या नया लगा लें आप। ठीक है, दोबारा लगाएंगे। लगा के हम दोबारा ग्रिप की तरफ आएंगे। देखें ये स्विच करंट इसका आ गया। ठीक है, इसका फ्यूज़ का ही मसला था। ये देखें इग्निशन स्विच ऑन ऑफ हम कर रहे हैं, आ गया ये। इसको कपलर को दोबारा लगाएंगे AGS यूनिट के अंदर। लॉक को अच्छी तरीके से प्रेस करके बिठाएंगे। ये लूज़ नहीं होना चाहिए। ठीक है, इंशाल्लाह इस पे भी AGS यूनिट पे भी हम आपको वीडियो बना के देंगे खोलने और जोड़ने की। मतलब कि वो फॉल्ट आया तो वो बात की बात है, भाई खोलने और जोड़ने की हम यूनिट मेरे पास पड़ा हुआ है। इंशाल्लाह आपको वो भी बताएंगे कैसे खुलता है और जुड़ता है। ठीक है सारा। अब देखें जी इसके जो मीटर के अंदर N की भी आ गई है और D की भी आ गई है और रिवर्स की भी आ गई है। अल्हम्दुलिल्लाह ये ठीक हो गया जी। इसका फ्यूज़ का ही मसला था। ठीक है, इसका फ्यूज़ आप तसल्ली के साथ एक दफ़ा जो भी फ्यूज़ चेक करें, एक दफ़ा तसल्ली के साथ चेक कर लिया करें। ठीक है जी, इसका फ्यूज़ का ही मसला था।